वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स। टाइपिंग टेस्ट हमारा जारी है। मोहिब गनी हमें जो है वो टेस्ट देने के लिए आए हैं। मोहिब गनी आप रेडी हैं बेटा? ठीक है, रेडी है तो फिर स्टार्ट करें। शाबाश जी, स्टार्ट हो चुका है मोहिब गनी का टेस्ट। लॉन्ग पे प्रैक्टिस देनी है मोहिब गनी ने भी। तरतीब वाइज मोहिब गनी का टेस्ट चल रहा है। अब देखते हैं कौन सा टेस्ट है। बस बैठ जाओ बेटा, बैठ जाओ। इन्हें भी बेटा फरमा देता हूँ। शाबाश शाबाश मोहिब, बहुत अच्छा जा रहा है। वेरी गुड। शाबाश शाबाश, थोड़ा सा रह गया है। वेरी गुड, शाबाश मोहिब गनी, आपकी स्पीड बहुत अच्छी आई है बेटा, शाबाश। और निंजा वर्ड पर मिनट के अंदर आपने बोर्ड अपना कंप्लीट किया है। 1 मिनट 16 सेकंड आपको लगे हैं सारा लिखने में। आपने 23 मिस्टेक की हैं और तमाम मिस्टेक्स आपने ठीक की हैं। शाबाश बेटा, बंद कर दें।